मैं आपको जी बोला लगा रहा हूँ आप लगाओ ना हम लगा रहा हूँ लगाओ ना आपकी जो मानसिकता आप अपना यूज करोगे देखो जाने दो देखे देखो मेरी है आप आगे लेटे हो इश्यू है इसलिए देखिए वहाँ आगे और यहाँ हम लगे आप आने कोई इशू ये देखो तो ना चलो ना आपके तो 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 साथ पाकिस्तान है बिल्कुल है बिल्कुल साबित करना चाहते आपको भी नहीं होना चाहिए आप देखो क्या हिंदी में पाकिस्तान लिखो मैं पैर रख के जाऊंगा आदि के है के लिए झंडे को हमें नहीं उतरना ये हमारे संविधान में बंगाल तो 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 में जाओ वेस्ट बंगाल में क्या हो क्या हुआ हुआ रहा है वेस्ट बंगाल में मैं पैदा होगा यहाँ आप जाते आपको क्या मालूम कहां क्या हो रहा है देखिए हमारी मीडिया ना बिकी की असल कभी ये डिबेट क्यों नहीं हो रहा है कि भाई इंक्वायरी क्या हुई आतंकी हमारे देश, हम देश में ले ले हाई सिक्योरिटी है अंदर आंतरिका से आगे हमारे यहाँ महाराष्ट्र में एक मर्डर होता है चार दिन पुलिस द्वारा इतना बड़ा आतंकी हमला हुआ कोई भी देश का कोई शोक नहीं मनाया गया कोई शोक मनाया लोगो ने किया सौ व्यक्त किए अगरबत्ती जलाए जगह जगह मोमबत्ती जला सॉरी मोमबत्ती नहीं अगरबत्ती नहीं होगा ये बस पाकिस्तान वाले आके पे हमारी बोल रहे बोलो देखिए वापस बोलेंगे कि लेडीज के सामने गाली दे रहे हैं नहीं नहीं ये तो अरे एक अपनी मानसिकता हम लोग गाली दे रहे पाकिस्तान का नाम भी लिखता हुआ पे

ना सब एक दूसरे को देख के चलते हाँ। आप मुझे देख रहे हैं मैं आपको देख रही क्या मैं आपको बोलेंगे हिंदू अच्छे हैं बच्चा लोग अपने मांगे सूरक उपस्थित है देखे उल्टी बात हो रही है उल्टी बाजेंगे वो आपको नहीं होना चाहिए हरा झंडा है हरा झंडा हरा तो मेरे तिर हरा में हरा तो मेरे तिरंगा में भी है हाँ दो हरा तो तिरंगा में भी है हाँ तो वो पाकिस्तान का झंडा भाई तो भाई नहीं तो पाकिस्तान का भारत का झंडा है कि नहीं दिख रहा है जैसे पाकिस्तान का पाकिस्तान का दिख रहा है पाकिस्तान अच्छा पाकिस्तान का जिक्र है कि नहीं झंडा पाकिस्तान का जिक्र है मत पर है ना भाईचारा को मत खत्म कर रहा है

टॉप टेन महाराष्ट्र न्यूज चॅनलमधून मी दीपक कोटेकर यावेळेला मी उपस्थित आहे नालासोपारा पूर्वेच्या पोलीस ठाण्यामध्ये काल एक व्हिडिओ व्हायरल झाला होता पाकिस्तानचे झेंडे पायाखाली आल्यामुळे काही मुस्लिम समाजाच्या महिलांना त्याचा राग आलेला आहे जर तुम्ही हिंदुस्थानात राहता तर पाकिस्तानाच्या झेंड्यांवरती तुमचा का प्रेम आहे त्या विरोधात आता हिंदू समाज एकट्ठा झालेला आहे जाणून घेऊ आपल्यासोबत यावेळेला विश्व हिंदू परिषदचे काही नेते आहेत त्याचबरोबर नालासोपाराचे आमदार राजन नाईक देखील आहेत सर संपूर्ण काय घटना आहे घटना ऐसा है जो भारत पाकिस्तान के बीच में जो समस्या अभी खड़े हो गए जो युद्ध का वातावरण चल रहा है दुश्मन देश के साथ उसके विरोध करने के लिए पहलगाम में जो आतंकी हमला हुआ इस्लामी आतंकी में बोलता हूँ जो हमला हुआ उसके विरोध में हमारे यहाँ के दो तरुण अपना आक्रोश व्यक्त करने के लिए पाकिस्तान का झंडा और बांग्लादेश का झंडा वो नीचे चुपका रहे थे कि ताकि हमारा एक आक्रोश है और पब्लिक इसके ऊपर पैर रखे जाए बट इस विरुद्ध में दो मुस्लिम महिलाएं जो अपने वीडियो देखा है वो आके बोलते हैं कि ये झंडा तुम लगा नहीं सकते हो उनके साथ झगड़ा करते हैं उनको गालियां भी देते हैं जो वीडियो में आप लोगों ने देखे होंगे बाद भी बाद करते हैं वो दो लड़के कैसे भी करके वो घर पे जाते हैं वीडियो वायरल होने के बाद जब ट्विटर में ये ट्रेंड हो गया तो आज नाला सोपारा पुलिस चौकी के वो दो लड़के को बुलाये जो बुलाना नहीं चाहिए हमारा कहना है कि वो दो लड़के को तुम सराहना करना चाहिए कि उन्होंने कुछ जिगरा का काम किया है ताकि उनको बुला के उनको ऊपर प्रेशराइज करके उनके साथ क्या बात की हमको पता नहीं चला जब हमको पता चला कि वो दो लड़के यहाँ पे आए थे उनका परिवार के साथ उनको बुलाए थे दो पढ़ने वाले लड़के हैं तो काफी नर्वस है इसके लिए हम हिंदू समाज के सारे लोग यहाँ पर जमा हो गए पीआई साहब से ये मांग किए है कि वीडियो में दिख रहा है तो महिला पाकिस्तान झंडा के समर्थन में वहां पे झगड़ा कर रहे हैं और हमारा संविधान बोलता है कि जो पाकिस्तान दुश्मन देश, जो पाकिस्तान झंडे के समर्थन में खड़ा होता है उसके ऊपर देशद्रोह का मामला देश कार्रवाई करेंगे वीडियो हो रहा है, उनका आने के बाद वरिष्ठ से बात करेंगे वो करेंगे ऐसा करके हमको आश्वस्त किए है ता है की वीडियो की तपास की जाए नी का भूमिका पुलिस थाने पोलीस निरीक्षक आहेत ते घेतील जाणून घ्या आपल्यासोबत आमदार राजन नाईक आहेत नाईक साहेब अलीकडे घटना खूप वाढल्या आहेत या अगोदर श्रीपस्तामध्ये देखील हेच घडलेलं आहे आता तर कुलाम पाकिस्तानचा समर्थन करण्याच्या गोष्टी पुढे येतात काय भूमिका घेणार तुम्ही आमचे विश्व हिंदू परिषद नेते सगळी माहिती सविस्तरपणे सांगितलेली आहे पोलीस प्रशासन त्यांचं काम आहे त्यांना सुद्धा संध्याकाळपर्यंत ते या संदर्भात जो व्हिडिओ होता तो व्हिडिओ सायबर सेल आहे त्यांच्याकडे पाठवलेला आहे त्याच्यात जे जे गुन्हागार असतील त्यांच्यावरती प्रचलित कायद्याप्रमाणे निश्चितपणे कारवाई केली असं जाईल असं आम्हाला वरिष्ठ अधिकाऱ्यांनी पी एस साहेबांनी सांगितलं आणि मला विश्वास आहे आम्ही त्यांच्या संपर्कात वरिष्ठांशी संपर्कात योग्य ती कारवाई प्रशासनाने केलीच पाहिजे अशी आमची पोलीस प्रशासनाकडे मागणी आहे योग्य कारवाई जी आहे ती पोलीस प्रशासनाने केलीच पाहिजे असं म्हणणं नालासोपारा एकशे बत्तीस आमदार राजन नाईक यांनी केलेलं आहे आता हे पाण्यासारखं ठरेल या ठिकाणी आपण जर पाहिला तर था, पोलीस ठाण्यामध्ये तमाम हिंदू एकत्रित झालेले आहेत आपण काही हिंदूंचं देखील मत जाणून घेण्याचा प्रयत्न करू त्यांना विचारण्याचा प्रयत्न करू काल नक्की काय झालेलं आहे भैया कल का जो मामला आहे नालासुपरा पोलिस ठाणे मे आय है क्या है आहे उसके ऊपर लिगल कारवाई होनी चाहिए आ? और जो देश के खिलाफ वो लोग आके हम पाकिस्तानी झंडा जला रहे उनको तकलीफ नहीं होना चाहिए क्योंकि ये पाकिस्तान झंडा है हिंदुस्तान का नहीं है अगर वो सपोर्टर है पाकिस्तान के इसीलिए वो आके यहाँ पे खड़े हो रहे हैं इसके लिए मैं पुलिस प्रशासन से ये अनुरोध करूंगा कि उस उसपे कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए और ऐसी मानसिकता वाले लोगों को भी उठा के अंदर डालना चाहिए जो दो युवक है दो युवक को भी पुलिस ने बुलाया था वो दो युवक को लेकर उनके बारे में क्या कहना चाहे वो दोनों युवक को जांच का विषय भी है लेकिन वो कन्फर्म है वही लोग किए हैं इसलिए उनको कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए ऐसी हमारी मांग है की जे दोषी कारवाई कार्रवाई पाजे जर तुम्हाला हिंदुस्थान मध्य रहा तर भारताच्या झेंड्याशी तुमचं प्रेम असला पाहिजे पाकिस्तानच्या झेंड्यावर जर तुमचं प्रेम असेल तर तुमच्यावरती देशद्रोहाचा गुन्हा देखील दाखल झाल्याशिवाय राहणार नाही ना जी घडलेली आहे या मुस्लिम महिला कोण आहेत याची चौकशी आता नालासोपारा पोलीस ठाण्यातील पोलीस करतील आपल्याला हे सर्व विषय काय वाटतं कमेंटच्या माध्यमातून आपली प्रतिक्रिया आम्हाला नक्कीच कळवा टॉप टेन महाराष्ट्र न्यूज वसाई विरार